ऐसा होता है ना। ये देखिए एक कौन सा इमोट है ये। रुक मैं तेरे सामने आके इमोट करता हूँ। इधर आ इधर आ। चल स्टेडियम विस्टा बंदे बहुत है। That's again my plane. और मेरा नाम आया, मैंने सेकंड नंबर पे नाम आया रे। ये भाई 3 ड्यू आए बे, देख ऊपर देख किधर गए बे ड्यू, पता नहीं किधर गए पर आए थे 2 ड्यू में, तो 1 ड्यू तो आए ही थे एक से। लूट के मतलब बंदों को यहाँ पे 45 मिल गई। बैग मिल गया। भाई कहीं तो लौंडा बज रहे हैं। चल चल मार दे। कहाँ बज रहा है बता। वो छोटा वाला घर दिख रहा है ना, वहाँ पे चल एक बंदा है, टावर वाला घर जहाँ मैं चल रहा हूँ ना, वहाँ पे चल एक बंदा भाग रहा है। आवाज़ भी आ गई होगी तेरे को। भाग रहा है भी वो, भाग रहा है, बहुत तेज भाग रहा है। फायरिंग करके दे। कूद के जा तू पास है वो आगे जा रहा है, भाग रहा है। मैप में दिखाया था, शो हुआ था। चल वापिस चल, अभी लोग समझे कि फट गए थड़े लाके। वो बंदे के जैसे वापिस चले गए क्रॉस वो इस घर में। चल वापिस भागा दे, मैं लपेट के आता हूँ। वो बॉट जैसा ही है। तू वहाँ पर जा, तू रिटर्न चल दे। क्यों? तू रिटर्न चल दे, अक्षय से मान रहा हूँ, तू जा। मेरे इधर बंदा आ गया था, 2 ड्यू खड़े हुए थे मेरे इधर। बस एक्सटेंडेड बैग भी नहीं है थे पर टैप के। क्या बोला बंदा है यहाँ पे। वो एक और बंदा था ना, उसको मार था। मैं हूँ क्या ले एक एक्सटेंडेड बैग, एक और एक्सटेंडेड बैग। मैं आता हूँ अजय तेरे को, मैं लूट करूँगा इधर। बहुत खराब वाली लूट मेरे लिए। लौंडे है क्या? तो मेरे को मत बोल, जो लौंडे मरे लोग को बोल। 3 लौंडे मर गए। अगर इसमें 11, इसमें भी 10 किल से ऊपर हो गया तो ये भी डालेंगे। जूता देगा जी, तुम्हें पहना कि नहीं पहना। वो भी किसके नेट से पता है, मम्मी वाले नेट से। दोनों का नेट बचेगा है ना अजीत। ये देख आर्यन देख पकड़ के चढ़ने वाला नहीं जाते। हाँ आ गया माने में। ये देख अभी कूद रहा हूँ। नहीं पकड़ा यार, नहीं पकड़ा आ गया मान लो।
अजीत ने मेरे को दिखाया। थर्ड में कोई बंदे नहीं है। सब भाग गए डर के। चला जा, गाड़ी पकड़ के चल। गाड़ी दिखी ना तेरे को? वो घर लूट लिया मैं। नहीं, पेन किलर मिला इसमें से इधर एक। तीन घर है। मैं ये घर तूने लूटा तो थर्ड लेवल की वेस्ट ही नहीं लिया। यहाँ पे नहीं लूट। ये लूट लिए, घर लूट लिए मैंने, बिल्कुल नहीं लूटा है। ये लाल वाला घर देख। कितने लेवल का वेस्ट है अभी अक्षय तेरे पास? अक्षय सेकेंड लेवल का डैमेज है। हाँ। नहीं, बिल्कुल भी डैमेज नहीं है। जहाँ पे एनिमी ऐड किया वो घर मैंने नहीं लूटा, तेरे लिए मैं लूट लिया। वापस करूँ? और नहीं, अभी बंदे बज रहे, आ जा। ये मालूम है अक्षय, पानी के इधर बनने बजे। सेटिंग में अजय सेटिंग में तू वो कर देना, क्या बोलते पानी के इधर बनने। तो एनीवेज अहेड नो प्रॉब्लम ये सब लिख के आया था ना। ब्रिज किधर है वो बंदे। वो लाल वाले घर पे दिख गया। एनिमी से हट के ना उतना दूर बंदे। और एक से मेरे पास इसके। हाँ वो लाल वाला घर है ना, वहाँ पे बंदे। गाड़ी गई, गाड़ी। गाड़ी में वहाँ पे और एक से तेरे पास ही। बंदे लोग वहाँ पानी के उस साइड गए। चल गाड़ी लेके चलते हैं। गाड़ी ढूंढना पड़ेगा। पहले जोन में जाने का यार अपने को। गाड़ी इधर ही किधर देखा था मैंने। ये दो घर नहीं लूटा मैंने थर्ड के कम से कम आधे घर नहीं लूटे। कारल क्या एमोची क्या? बहुत है भी। कारल ले ले बे तू, तेरे पास स्किन है इस कारल की। रेड जोन है। अरे नेट नहीं। अरे सारा गलती से नेट हो गया यार। मेरे को नेट भी तो कुछ लिखा जब बंदे घर में होंगे। गलती से नेट हो गया यार। क्या बंदा आने वाला अगला जोन बहुत दूर है, रेड जोन के बाद निकलेंगे। ये रे बंदा। कहाँ पे? एकदम वो जोन के वो साइड ही है। वो अंदर तो आएगा ना। अजय जोन के लाल आधा वाले घर लेट में ही है। रहते यार। लाल वाले घर में ही रहते। जोन के आधा लेट है। लाल वाले घर में ले। अभी बंदा आ रहा है वहाँ से, फ्लाइंग करके आ रहा है। मतलब लेफ्ट से घूम के आ रहा है। मतलब लेफ्ट नहीं, बैरल इधर। ठीक है, बैरल है क्या? ठीक है। बंदे छुट्टी मार के आ रहे हैं। लंबे है किधर में? लंबे हैं किधर? जा रहा तू रास्ते में? तो क्या करूँ? हाँ रुक, मैं भी आ रहा। दो बंदे हैं अभी। मैं आ रहा। चल एक बंदा मेरे पास में ही है, इसको तो हम ही लथे देंगे। मरना मत देंगे, बहुत मारेंगे मर जाएगा तो फिर बहुत मारेंगे। खत्म है। पीछे से गाड़ी आ रही है जी। दो गाड़ियाँ आ रही है। गाड़ी गई। ऊपर एक और बंदा है साइड से दिख। चल
दो गुदर बंदा आ रहा है। अच्छा ले लिया, मम्मी को ले लिया। मैं बग्गी लेके आऊँ क्या? बग्गी लेके आऊँ क्या अभी? जोन दूर है, लेके आऊँ क्या? मैं लिस्ट करके लेके आ रहा हूँ। 7.62 है। हाँ, मैं लिस्ट लेके इस लेके आ कारण रहा हूँ। मुझे तो ले लेना अजीत, क्योंकि दोनों गन की स्किन देगी अच्छी रहेगी। स्कारर है ना मेरे पास, देने ना फिर। तो अजीत को दिया पर अजीत ने बोला नहीं। मेरी हेल्थ बहुत गंदी जा रही है। बंदे थे उधर, तू जा अजीत, अभी मत जा, मैं आ रहा हूँ। क्या हेल्थ खा रही है वे? इधर आजा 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 आजा। भाई भाई भाई, रेड जोन है, मता मता मता, हम दोनों मारे जाएंगे। कैंसिल करना। हाँ चल, अभी रेड जोन आ रही है, जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ। मेरी हेल्थ बहुत गंदी जा रही है। इस कारण ले लेना अजीत। मेरी हेल्थ बहुत गंदी जा रही है। मेरी हेल्थ की रही जल्दी चल जल्दी, बस बस बस। 7.62 है क्या भाई मेरे? बहुत है वे। 7.62। हाँ चेक करने दे, नहीं है क्या यार, फुटप्रिंट आ रहा। कितना किलो तेरा? 7। 7। अगर 3 किलो और हो गया ना तो ये डाल देना वीडियो में, और हॉटस्पॉट में मम्मी वाले से चालू कर दूँगा। जहाँ जोन में बहुत खाएगा। रुक, मैं गाड़ी लेके आ रहा हूँ। पेन किलर मैं चला रहा हूँ गाड़ी, रुक। उसमें पेन किलर है, अजीत ले ले। हाँ जैसे 3 किलो मारने दे। अक्षय ले लिया मतलब। अरे नहीं, मेरे पास एक ही पेन किलर था पहले से ही। जल्दी आ। जी हाँ, डायरेक्ट पहाड़ पे जा, पहाड़ पे चल। हाँ बस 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 बस। एग्जिट कर दे, होना है एग्जिट होना। हम लोग ने जिसने पहले हिल पकड़ लिया ना वो बंदा फूल। वो लौंडे लौंडे ऊपर, लौंडे हिल के ऊपर, एकदम ऊपर जहाँ पे जा रहा हूँ वहाँ पे लौंडे लौंडे हैं अजीत मेरे पास। आ जाओ जरा। ये डोली जगह कष्ट करोगे आप आने का, टोली कष्ट अभी। करोगे आने का। हमारे सामने दो लौंडे हैं, मर गए हम, मर गए हम। जल्दी आ जाओ भैया जी। अक्षय टोली। आप भी क्या तेरे पास? भाई नेट डाला बंदे ने, इतना दूर गया नहीं। लाइन मारो। ये पहाड़ के पीछे है, ये पहाड़ के पीछे दिख रहा है। डाउन किया। अबे साला, चल अजीत नीचे चल, जल्दी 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 चल। वो हील ना कर दे, हील कर देगा ना तो फिर वो बंदा है निपटा सकता है उन दोनों को। किधर गया वो लौंडा, किधर गया? अरे बेटे, इस साली मेरी हेल्थ। अजीत की भी हेल्थ दे। बेटे भाई। कहाँ पे है वो लोग? वो अपने आसपास ही किधर है, फुटप्रिंट आ रहे हैं। जहाँ पे अपन आए थे ना वहाँ पे एक और बंदा है जहाँ से अपन आए थे। मार साले का, ऊपर से मार रहा है साला, बहुत भैया। अब जाके एक किले ऊपर एक और बंदा। चिकन डिनर। ये वीडियो तो पक्का डालना। ये वीडियो डालना। अभी मत स्टार्ट कर, पहले वो मिलेगा वो करने के लिए, फिर अभी मैं चालू कर, बंद कर दे।